क्या आप जानते हैं हमारी दुनिया के अंदर एक ऐसा परिंदा भी है जो कि शहद को काफ़ी ज़्यादा पसंद करता है। अगर आप नहीं जानते तो प्लीज़ आपने वीडियो को अंत तक वॉच करना। अमेरिका में एक परिंदा पाया जाता है, इसे हनी गाइड कहा जाता है। काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है इसलिए कि क्योंकि ये शहद को काफ़ी ज़्यादा पसंद करता है और इसे काफ़ी ज़्यादा शौक से खाता है। इसकी जो सूंघने की सलाहियत वो इतनी ज़्यादा तेज़ है कि ये कहीं पर भी शहद लगा हो जंगल में, वो चाहे कितनी भी ज़्यादा दूर दरख्त क्यों ना हो, ये दरख्त को ढूंढ निकालता है और उसके ऊपर लगा हुआ शहद खाता है। इसीलिए ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर पाया जाता है अमेरिका में। नॉर्मली अमेरिका में पाया जाता है, दुनिया में कहीं और बहुत ज़्यादा काम पाया जाता है। इसी तरह के कंटेंट के लिए अपने अकाउंट को फॉलो करना, सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर देनी इस बर्ड्स के बारे में।